ये बाहर पेड़ पे से गिर गया था तो कुत्ते इसे परेशान कर रहे थे, इसलिए मैं इसको मेरे साथ लेकर आ गई। सर, ये डॉली स्कूल में गिलहरी का बच्चा लेकर आई है। क्यों डॉली, स्कूल को चिड़ियाघर समझ लिया क्या तूने? कल से इसको स्कूल मत लाना। ठीक है सर।